जय श्री राम रामनवमी आपण मानक अनेक शुभेच्छा। ये पवित्र दिन में मुझे जो रेसिपीटी आपण मान सहित सेयार करुँची ता ना हूँ श्रीखंड, जोटा कि ठाकुर अति प्रिय जिनस। तो आपड़ तो प्रस्तुति प्रणाली भिडियो देखुंत। तो मोर आपण मानक गोटे प्रश्न कि फ्रिज जितेबाला उद्भावन हो नाला ता पूर्व जो लोक मैंने धरापृष्ठ थे से आइसक्रीम बोली जिनसा के खाई कि न खाई से प्रश्नर उत्तर जाना आपको ये भिडियो लास्ट पर्यटन देखा पड़ो। तो मु जहाँ बनाऊँगी से जो नाटा हूँ श्रीखंड सेटा हूँ दही बनी गोटे डेजर्ट जोटा कि बेस्ट अल्टरनेटिव हूँ आइसक्रीम रो, जोटा कि आपन को फ्रिजर आवश्यकता नहीं कि फ्रीजर भी दरकार नहीं। सेटा सेमती हाथ में आपण मैंने घरे बनई पारे, जोटा कि बड़रू नहीं कि सान पर्यंत समस्ते खाई पारे। तो आपण प्रश्नर उत्तर तो आपको मिलगला। यहाँ गोटे बहुत यम्मी डिलीशियस डेजर्ट।